हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल आर हिस्ट्री में। तो आज तुम्हारा भाई ऐसी हॉन्टेड जगह में आया है जहाँ बोला जाता है कि यहाँ पर आवाज़ें होती है, कुछ होता है या मतलब कोई पत्थर की मारता है, कुछ भी होता है। तो आज तुम्हारा भाई इस जगह को पूरा क्लियर करने के लिए यहाँ पर आया है। मेरे को पता नहीं हूँ मैं कैमरे पर आ रहा हूँ या नहीं आ रहा हूँ, आपको मैं टाइम भी बता दूँगा और आप वीडियो में पूरा बने रहिए। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को करिए पहले सब्सक्राइब एंड वीडियो को देखिए पूरा, और वीडियो को करिए लाइक और जल्दी से कमेंट में बताइए कि वीडियो कैसी बनी और कैसी नहीं बनी है। तो वीडियो में पूरा बने रहिए और वीडियो काफ़ी अच्छी है एंड पूरा देखिए वीडियो। मिलते हैं आपसे कुछ देर बाद। तो ऐसी लोकेशन आपने, मेरे को लगता है ना कि यूट्यूब में कहीं पर भी ऐसी वीडियो नहीं डाली है। और एक तो काफ़ी सर्दी हो गई है यहाँ पर और हाथ में आप देख सकते हो रोंगटे भी आ गए मेरे। तो देखते हैं क्या क्या होता है यहाँ पर। आपने पिछली वीडियो को बहुत सारा प्यार दिया, बहुत सारे लाइक किए और ऐसे ही अपना सपोर्ट बनाए रखिए वीडियो में, और वीडियो को देखिए पूरा जिससे कि आपको पता लगे कि वीडियो में क्या है और क्या नहीं है। तो मिलते हैं आपसे कुछ देर बाद। ओ भाई, ओए ओ भाई, ये क्या है? ओए भाई, ओए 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 ओ भाई, ओए आ हो ओए ओ ओ ओ ओ ओ ओ भाई, ओए ओए क्या है भाई साहब? ओ भाई ये देखो भाई आप, अरे भाई साहब ये तो भाई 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 भाई, अरे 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 भाई हमारी तरफ आ रहा है भाई ये तो। ओ भाई, हेलो दोस्तों। तो हम भाई काफ़ी भाई डरावना माहौल बन गया है भाई आगे। तो भाई मेरे को कुछ नहीं दिख रहा भाई, और भाई हाथ में देखो भाई रोंगटे आ गए भाई। भाई भाई ये क्या भाई? भाई भाई ये आपको दिख रहा है भाई सामने? ये क्या भाई? ये भाई मेरे को नहीं पता मैं कैमरे के मैं दिख रहा हूँ या नहीं दिख रहा हूँ, पर आप वीडियो को लाइक करिए भाई, जल्दी से जल्दी शेयर करिए। और भाई मैंने आपको इंट्रो में बता दिया था कि भाई यहाँ पर क्या होता है और क्या नहीं होता भाई। यहाँ पर भाई आवाज़ आ रही है भाई कहीं से, भाई मेरे को नहीं पता क्या है यहाँ पर, ठीक है? तो भाई आप हाथ में देख सकते हैं यार भाई रोंगटे, भाई भाई साहब यार एकदम ही दोस्तों। यार दोस्तों देख सकते हैं, पर देख सकते हैं आप क्या है। और ओ भाई दोस्तों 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 यार कुछ था यार दोस्तों ये वाली लोकेशन में। मेरे को कुछ पता नहीं लग रहा कि क्या था भाई। भाई भाई रोंगटे भाई साहब, मैं भाई ये इस लोकेशन में भाई बहुत गलत फंस गया यार, अकेला आकर के। ओ भाई भाई आपने भाई मेरे कुछ कहने को नहीं है भाई। सामने से भाई आवाज़ एक पत्थर की मारी किसी ने, ऐसा लगा मेरे को, बट भाई किसी ने नहीं मारी थी। बट भाई आप पीछे देख सकते हैं कैसे आवाज़ें आ रही, सुन सकते हैं भाई। भाई ये ऐसी वीडियो ना यूट्यूब पर भाई पहली बार डाली होगी किसी बंदे ने। अरे भाई ओए, और भाई मेरे को कुछ पता नहीं लग रहा यार। ओए
ओए ओए ओए ओ भाई ओए ओ भाई ओए भाई भाई क्या हो रहा है यार यहाँ पर। दोस्तों मेरे को कुछ भी पता नहीं लग रहा यार, क्या करूँ मैं दोस्तों। आवाज़ें आप पीछे भी सुन सकते हो कैसी आवाज़ें आ रही है। किसी को मैं साथ में लाऊंगा ना तो ये लोकेशन ये भाई यहाँ पर कोई आए भाई, ये हॉन्टेड, काफ़ी हॉन्टेड है यार ये प्लेस का। कुछ भी समझ नहीं आ रहा है भाई, ना लग रहा है भाई। अगर मैं कैमरे पर नहीं आ रहा हूँ तो सॉरी भाई इसके लिए, बट आप वीडियो को देखिए भाई पूरा। चैनल पर नए हो तो चैनल को करिए सब्सक्राइब और वीडियो को करिए लाइक, और कमेंट में जरूर बताना। और इंस्टा पर आप मेरे को जरूर फॉलो करिए। इंस्टा आईडी में आपको कमेंट सेक्शन में जरूर उसको लिख दूंगा भाई एम, और इंस्टा आईडी आपको शो हो रही होगी आयुर्तेश राणा 707, उसमें आप फॉलो करिए जल्दी जल्दी। और आप इंस्टा पर भी अपना प्यार बनाए रखिए। और आपने पिछली वीडियो को भी काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट दी मेरे को, आप इस वीडियो को भी सपोर्ट करो। और देखो आप ओए पीछे आवाज़ें काफ़ी आ रही है दोस्तों पीछे पीछे आवाज़ें आ रही है दोस्तों। तो ओए ओए ओ भाई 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 दोस्तों एक खंडर पता नहीं कैसा है बहुत भाई। भाई आप इसको पूरा देख सकते हो भाई। ओए भाई ओए भाई दोस्तों यार वीडियो को लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए जितना हो सके भाई उतना उतना शेयर करिए भाई वीडियो को। और वीडियो चैनल पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो भाई, जितना हो सके भाई उतना दबा करके लाइक करो यार भाई। अपने छोटे भाई की वीडियो को भाई आगे तक पहुँचाओ यार दोस्तों। कुछ भी पता नहीं लग रहा है भाई क्या है यहाँ पर। नेक्स्ट वीडियो में भाई बिल्कुल आऊँगा, पार्ट 2 लेके आऊँगा भाई। और यहाँ पर आप देख सकते हैं भाई कैसी कैसी आवाज़ें चल रही है भाई और कैसी नहीं चल रही है भाई। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ यार दोस्तों। बाय बाय सभी को, गुड नाइट, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय सभी को, गुड नाइट।